आज शाम में मैं जब बजिस के पास गया तो मेरे मन में आया कि आज इनकी मटकियां उतारी जाए। तो मैं आ गया फटाफट से कॉलोनी के अंदर। फिर मैं और सत्यम लग गए सभी मटकियां उतारने। सभी मटकियां उतारने के बाद इन्हें कॉलोनी से बाहर निकाला गया। फिर इस केज के सारे पैरेट निकालकर मैंने इस मटकी में डाल दिए और इस मटकी को घर में रख दिया। फिर अंदर और बाहर वाले सारे पैरेट्स मैंने इस केज में डाल दिए। फिर थोड़ी सेटिंग करके हमने कॉलोनी उठाकर एक साइड में रख दी और ये छोटा वाला केज हमारे कबूतरों के काम आएगा। फिर यहाँ पर अच्छे से सफाई करके हमने कॉलोनी वापस से उठाकर उसी जगह पर रख दी। फिर एक बढ़िया सा थंबनेल बनाकर कॉलोनी के अंदर अच्छे से ईंट लगाने लग गए। फिर केज से सारे पैरेट निकालकर मैंने कॉलोनी में छोड़ दिए और केज वाले पैरेट वापस से केज में छोड़ दिए। इसी के साथ मैंने वीडियो की समाप्ति की। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक